नमस्कार, मैं कैलाश सिंह, सिग्नल एंड टेलीकॉम ट्रेनिंग सेंटर गाज़ियाबाद। आज हम लोग ऑप्टिकल फाइबर केबल के कंस्ट्रक्शन, ट्यूब और एक ट्यूब में कितने फाइबर होते हैं और उनकी कलर कोडिंग क्या है, उसके बारे में अध्ययन करेंगे। तो आप देख रहे हैं कि आपके सामने एक ऑप्टिकल फाइबर केबल है। ऑप्टिकल फाइबर केबल में सबसे ऊपर जो है पीवीसी की ये जैकेट होती है। ये जैकेट को जब ऊपर से हटाएंगे तो इसके नीचे जो है ये आर्मर है। तो हमारे भारतीय रेल में जो केबल प्रयोग होती है वो ऑप्टिकल फाइबर केबल आर्म टाइप की प्रयोग होती है और सिंगल मोड स्टेप इंडेक्स केबल प्रयोग होती है, जिसमें एक जो ओएफसी केबल है उसमें 6 ट्यूब होते हैं। अब ये जो हो गई, इसमें ये जो है आउटर जैकेट है, इसके आउटर पीवीसी जैकेट है। आउटर पीवीसी जैकेट के नीचे जो है यह आर्मर है। आर्मर जब हटाएंगे तो ये जो है इनर पीवीसी जैकेट है। इनर पीवीसी जैकेट को जो ही हटाते हैं तो इसके अंदर जो है आपको ये ऑप्टिकल फाइबर ओएफसी ट्यूब्स ये दिखाई देते हैं। और एक फाइबर में जो भारतीय रेलवे में प्रयोग होती है फाइबर, वह 6 ट्यूब वाली प्रयोग होती है, जिसमें 6 ट्यूब होते हैं और प्रत्येक ट्यूब में जो है 4 फाइबर होते हैं। तो इसकी जो ट्यूब की कलर है ये जो है ब्लू कलर की ट्यूब है। दूसरा जो ट्यूब है ऑरेंज कलर की। तीसरा जो ट्यूब है वो आपकी ग्रीन कलर की। चौथा जो ट्यूब है आपका ये जो है ब्राउन कलर का। पांचवा जो ट्यूब है स्लेट या ग्रे कलर का। और 6 नंबर का जो ट्यूब है यह नेचुरल कलर या वाइट कलर की होती है। अब इस प्रत्येक ट्यूब के अंदर जो है, जैसा कि हम देख रहे हैं कि ये प्रत्येक ट्यूब के अंदर जो है, इस ट्यूब को हम जब इसके आउटर पीवीसी को ओएफसी कटर की सहायता से रिमूव करते हैं तो प्रत्येक ट्यूब के अंदर 4 फाइबर होते हैं, जैसा कि आप देख पा रहे होंगे। 1 फाइबर, 2 फाइबर, 3 फाइबर और 4 फाइबर। तो इनके जो कलर होते हैं, जैसे जिस कलर का, जैसे पहला जो इसमें कलर है ये है ब्लू कलर का। ब्लू कलर का ये फाइबर। दूसरा जो कलर होगा इसका ऑरेंज कलर का फाइबर। और तीसरा जो कलर होगा ये जो है ग्रीन कलर का फाइबर। और चौथा जो इसमें फाइबर होगा ये वाइट या नेचुरल कलर का फाइबर होगा। ये जो केबल है भारतीय रेलवे में डिफरेंट प्रकार के सर्किट को चलाने के लिए प्रयोग की जाती है, जैसे कंट्रोल कम्युनिकेशन, पीआरएस, यूटीएस, एसएसडीएससी इत्यादि सर्किट इस पे ऑपरेट होते हैं। और इसकी जो बात करें, जो ये फाइबर है 2 चीज़ों से मिलकर बनी हुई है। एक फाइबर इसमें कोर है और क्लैड है। जो कोर जो है सबसे इसके अंदर की भाग होती है और ऊपर की भाग को हम कहते हैं क्लैडिंग। जो कोर की डायमीटर होती है इसके वो होती है 8 से 10 माइक्रोन और जो क्लैडिंग की डायमीटर है वो होती है 125 माइक्रोन। इसकी जो लॉसेस की बात करें, डीबी लॉसेस पर किलोमीटर जो होती है वह 0.25 डीबी पर किलोमीटर होती है। आज की वीडियो में बस इतना ही। धन्यवाद।